दोस्तों क्या होगा अगर हम एक एक गाड़ी को बीच में से काट दें और उन गाड़ियों के पीछे वाले पार्ट को अलग करके उनके आगे वाले पार्ट को आपस में जोड़ दें। तो इस एक्सपेरिमेंट किया मिस्टर इंडियन हैकर यूट्यूब चैनल वालों ने। इन्होंने सबसे पहले दो कारें ली और कार लेने के बाद इन्होंने बीच से पीछे वाले पार्ट को काट दिया। जैसे दोनों गाड़ी को पार्ट काटा, अब बारी आती है इस कार को चलाने की। तो ये देख सकते हो, ये कार तो बड़ी अच्छी से चल रही है, पर दोस्तों अब बारी है कि इसको वापस कनेक्ट करने की। जब तक ये कनेक्ट होती है आप इस वीडियो को लाइक करना। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो ये कनेक्ट हो चुकी है और कनेक्ट होने के बाद कुछ लग्जरी रूम देने के लिए इन्होंने उसके ऊपर कलर किया। अब आ रही है क्या ये चलती है या नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो ये देखिए भगवान से काट रही है ओम को ले भैया ओम को ले भैया ओम